So this is a humidifier। आइए देखते हैं आपके रूम को ह्यूमिडिएट करता है या नहीं। बॉक्स में मिलता है केबल और ये ह्यूमिडिफायर पांडा, और इसके अंदर हमें यहाँ पे पानी भर लेना है। लेट्स ट्राई दिस नाउ। सो बेडरूम के लिए काफी यूनिक चीज है। इस प्रोडक्ट को मैं 10 में से 9 नंबर दूंगा। अगर आपको भी इस प्रोडक्ट का लिंक चाहिए तो लिंक मेरे बायो में या फिर कमेंट कर देना, लिंक में आपको डीएम में सेंड कर दूंगा।